आओ हम अपने शरीर से बात करें। ह्यूमन हेल्थ डॉक्टर जे चंद्र मिश्रा यूट्यूब पर चैनल सर्च करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने विचार हमें बताएं, जिससे हम आपके पास तक पहुंच सकें। और ये जो ग्रामीण क्षेत्र हैं जहां पर मेडिकल सुविधाएं नहीं पहुंच पाती, लोगों में अनभिज्ञता है, लोग भाषा का ज्ञान भी कम रखते हैं, उनके लिए हम ये वीडियो बनाते हैं और उन्हीं के लिए ये कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ तक ये चीज़ पहुँच जाए तो उनके हेल्थ एक्सीडेंट रुक जाएँ। क्योंकि वो हेल्थ एक्सीडेंट एक बार होने के बाद जीवन में पनप नहीं पाते, क्योंकि बाहर शहरों में बड़ी-बड़ी लंबे-लंबे अस्पताल और बड़ी-बड़ी दवाइयों से वो बर्बाद हो जाते हैं, उनके हाल-बैल बिक जाते हैं। और उसी से प्रभावित होकर मैं ये वीडियो बनाता हूँ और कोशिश करता हूँ कि वो रूरल क्षेत्र में पहुँच जाएँ, गिरिवासी हैं, वनवासी हैं, उन तक ये हमारी आवाज़ पहुँचा दी जाए। और हम आप लोगों से सहयोग माँग रहे हैं कि ये उनको आप भेज दें, और इसे सब्सक्राइब करवाएँ और इसको लाइक करवाएँ और हमारे साथ जुड़े रहें, जिससे कि हम उन लोगों के साथ पास तक पहुँच सकें और आप अपने विचारों को हमें भेज सकते हैं। तो अब बात चल रही थी आओ हम अपने शरीर से बात करें के अंतर्गत हमने पाचन तंत्र को पूरा कर लिया है, हमने विटामिन्स की बात कर ली है और अब हमारी आधी बात हो चुकी है रेस्पिरेटरी सिस्टम अर्थात श्वसन तंत्र की, फेफड़ों की बात, कि हमें खांसी होती है, हमें नज़ला होता है, हमें जुकाम होता है, तो तमाम बैक्टीरिया वायरस जो है ना वो हमें परेशान करते हैं। अब उनमें से एक बीमारी फेफड़ों की है सांस की, जिसे हम अस्थमा बोलते हैं। अस्थमैटिक कफ जो है ना वो बहुत परेशान करता है लोगों को, और वो उसके कारण क्या है होने के, केवल धूल ही नहीं है, धूल तो हमेशा रहती है, सबको मिलती है। उसके अंदर सबसे बड़ी कारण है कि हमारे अंदर जो ऐसे चीज़ें जो परमानेंटली वहाँ पर फिक्स हो जाती हैं और हमारे फेफड़ों को बर्बाद कर देती हैं, जैसे हमारे ब्लड स्ट्रीम में, हमारे खाने में जो हमारे पेट के कीड़े होते हैं, उनके अंडे बहुत छोटे होते हैं और वो बहुत छोटे होने के साथ आँख से दिखाई भी नहीं देते। वो खाने के साथ मिलकर के किसी भी तरह से हमारी ब्लड स्ट्रीम में पहुँच जाते हैं, हमारे खून की धाराओं में पहुँच जाते हैं और वहाँ से वो सीधे फेफड़ों में पहुँच गए। फेफड़ों में चूँकि एल्वोलाई बहुत छोटी यूनिट है जो ऑक्सीजन को सोखती है, जो बाहर से हवा हमारे अंदर जाती है नाक से, उसमें से ऑक्सीजन को सोखती है और उस ऑक्सीजन को सप्लाई कर देती है पूरे शरीर के लिए। वो जाकर के वहाँ ठहर जाते हैं और वहाँ से फिर वो उस फेफड़े को, अच्छा वो होते ऐसे हैं कि अगर उबलते पानी में डाल दो फिर उनका कुछ नहीं बिगड़ता, जैसे ही उन्हें फेवरेबल कंडीशन मिलेगी तो वो अपने बच्चे को पैदा कर देंगे। और नहीं तो ये वर्षों ऐसे ही पड़े रहेंगे, सैकड़ों वर्षों पड़े रहते हैं। अब हमारे फेफड़ों में अगर वो पहुँच गए किसी तरह से तो हमें एज़मा होना, अस्थमा होना स्वाभाविक है और फिर वो कभी ठीक नहीं होता। एंटी एलर्जिक खाते रहो, डायलेटर खाते रहो, ये करते रहो। तो हमें उन से बचाव करना है। दूसरे कई और बैक्टीरिया वायरस ऐसे हैं जो जाकर के फेफड़े में, निमोनिया हो गया, निमोनिया ठीक नहीं हो पाया, कई बार इलाज हुआ और फिर वो बढ़ा रहा और जाकर के वो एलर्जिक हो गया और एलर्जिक होने के बाद छोटे-छोटे बच्चों को सांस फूलती है, बहुत बुरा लगता है, सीना फूलता है उनका और उसके बाद उनको एंटी एलर्जिक एंटीबायोटिक देके सबसाइड कर दिया, कभी-कभी हाँ, लेकिन वो 18 साल के होने के बाद वो अपने आप ठीक हो जाता है, काफ़ी 90% तक ये देखा गया है कि अगर वो इस तरह का है, एलर्जिक है। या whooping कफ हो गया या ब्रोंकाइटिस हो गया, ये काफ़ी दिनों लंबी खिंचते रहे, अनट्रीटेड बीमारियां जो फेफड़ों की ये बनी रहती हैं काफ़ी दिनों तक, वहाँ भी नोड्यूल्स बन जाते हैं अंदर अंदर ब्लड की सिस्टम जो है ना फेफड़ों का वो गड़बड़ हो जाता है, गड़बड़ा जाता है, तो वहाँ भी अस्थमेटिक जो है ना एलर्जी होता है पहले, फिर उसके बाद अस्थमा हो जाता है और कभी-कभी एलर्जिक अस्थमा पाया जाता है। तो कई तरह के अस्थमा हैं और उनमें जब सेंसिटिविटी, हमारे सेंसर्स फेफड़ों के जब गड़बड़ होते हैं तो वो अपने को सिकोड़ देते हैं। सिकोड़ने से होता क्या है कि वो ऑक्सीजन अंदर जाती है और अपने को छोटा कर लेते हैं, जिससे कि वो अंदर ऑक्सीजन हवा जाएगी भी तो बहुत तेज़ी से उनको सांस फूलेगी, बहुत बुरा हाल हो जाता है। तो हम चाहते हैं और उसके बाद उन्हें डायलेटर देते हैं, तमाम चीज़ें, नाक में सुहाओ, ये करो, वो करो, लेकिन वो सब चीज़ें प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है। प्रॉपर ट्रीटमेंट ये कि बचाव पक्ष अगर मजबूत रखा जाए तो वो हमें नहीं होगा। अस्थमा की जहाँ तक बात है, इसके बाद एक आता है साइनोसिस हो जाता है कभी-कभी कि अगर फेफड़ों में ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं जा रही है तो स्किन पे भी उसके कई लक्षण दिखाई देने लगते हैं। ज़्यादा मेडिकेशन से भी ये सब चीज़ें
गड़बड़ा जाती हैं, कभी कभी दवाइयाँ गलत हो जाती हैं, उससे भी हो जाता है। तो आपको अपने फिजिशियन की राय से इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है और अपने बचाव पक्ष में अपने फिजिशियन को बनाए रखना है और साथ में दवाइयों का कम से कम इस्तेमाल करके उन सब चीज़ों से बचना है। और अगर हो ही गया है तो उसका उपाय भी बताएंगे। लेकिन आप तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए। ये ह्यूमन हेल्थ डॉक्टर जे चंद्र मिश्रा यूट्यूब पर सर्च करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने विचार हमें भेजें। हम आपको हेल्थ एक्सीडेंट में नहीं जाने देंगे, क्योंकि हेल्थ एक्सीडेंट होने के बाद एक बार में ही अस्पताल गए तो साल भर का दुष्चक्र आपका चल जाता है, आपकी सारी इकोनॉमी ख़त्म हो जाती है और आप कर्ज के बोझ में लग जाते हैं, जो लोग पिछड़े इलाकों में रहते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि वो अपना बचाव करें। रूरल क्षेत्र में गंदी हवाएं हैं, गंदी चीज़ें हैं, कई चीज़ें ऐसी हैं जो फेफड़ों में जाकर के पॉलन से ऐसे बैठ जाते हैं, कई चीज़ों के पदार्थ चिपकने होते हैं जो फेफड़ों में चिपक जाते हैं, हमेशा के लिए अस्थमा हो जाता है। उन सब चीज़ों से बचाव करने की ज़रूरत है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम आपके साथ हैं। ह्यूमन हेल्थ चैनल के साथ बने रहिए, हम आपके साथ देते हैं।